Hi friends, myself DRX Sunil Kumar Yadav and you are watching my YouTube channel Health Solution Pharmacy. फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं डॉक्टर रिक्वेज R8 कफ सिरप के बारे में। तो सबसे पहले हम आपको बता दें कि इसमें कितने इंग्रेडिएंट्स को मिलाकर डॉक्टर रिक्वेज R8 कफ सिरप का निर्माण किया गया है और उन इंग्रेडिएंट्स का डिफरेंट वर्क क्या है। तो सबसे पहले मैं बता रहा हूँ आपको अमोनियम कास्टिकम। यह प्रचुर मात्रा में ढीले बलगम के साथ अगर खांसी आ रही है तो ये क्या ये हेल्प करता है बलगम को बाहर निकाल के खांसी को आराम पहुंचाने में। ठीक है फ्रेंड्स, बेलाटोना का क्या कार्य होता है? संवेदी खांसी का दौरा सूखा बलगम झिल्ली, यानी कि जब आप कफ आती है बाहर आपकी खांसी के दौरान तो बलगम आता है बाहर तो झिल्ली नुमा होता है, उसको क्या करता है? क्लीन अप करता है। ठीक है फ्रेंड्स, ब्रायोनिया छाती में दर्द के साथ हर्ष और सूखी खांसी, यानी कि आपके खांस रहे हो और चेस्ट पेन हो रहा है और सूखी खांसी आ रही है तो यह आपके लिए बहुत हेल्पफुल होता है। कैमोमिला, कैमोमिला का क्या कार्य होता है? गले में सूखी बलगम का जमाव, सूखी खांसी, स्वर बैठना, यानी कि थ्रोट इन्फेक्शन हो गया है और आपकी आवाज़ बराबर नहीं निकल पा रही है तो ऐसी अवस्था में भी हम R8 कफ सिरप का इस्तेमाल करेंगे बिकॉज ऑफ कैमोमिला इंग्रेडिएंट्स के वजह से। ओके, कोकस कैकिट क्या होता है? ग्रसनी में म्यूकोसा की अति संवेदनशीलता। ठीक है, उसके बाद है कोरालियम रुब्रम। यह इंग्रेडिएंट्स का कार्य क्या होता है? गुड गुड के साथ ऐठन, खांसी, हिसक मामला, मतलब अगर आपको बहुत एलर्जी टाइप खांसी आ रही है फटाफट या कई बार आ रही है कई दफे आ रही है तो उस अवस्था में यह बहुत हेल्पफुल होता है। क्या? कोरालियम रुब्रम। ठीक है, ड्रासेरा क्या कार्य करता है? अस्थमा के साथ अगर आपको खांसी आ रही है, ठीक है, तेज खांसी अगर आ रही है, आपकी सांस फूल जा रही है, रुक नहीं पा रही है, आप सांस नहीं ले पा रहे हो, खांसते जा रहा हो तो ये क्या ड्रासेरा जो होता है वो आपकी खांसी को क्या करता है? आराम पहुंचाता है। तो फ्रेंड्स ये इंग्रेडिएंट्स थे और इनका डिफरेंट वर्क पे प्लेस पे वर्क था। ठीक है फ्रेंड्स, तो R8 कफ सिरप का इस्तेमाल हमने बता दिया कि इनके इंग्रेडिएंट्स का कहाँ कहाँ कार्य है, कैसे हेल्प करते हैं आपकी खांसी को सही करने के लिए। ठीक है फ्रेंड, अब आते हैं डोजेज पे, कैसे हम इसका इस्तेमाल करेंगे। एडल्ट डोज क्या है? टेक 5 ml 4 टाइम अ डे बिफोर और आफ्टर मील। आप भोजन के बाद या पहले भी दिन में 4 बार 5 ml ले सकते हो। ठीक है, सेफ फॉर वार्निंग क्या है? प्रेग्नेंट लेडी, ब्रेस्ट फीडिंग मदर, लीवर, किडनी और हार्ट वाले पेशेंट के लिए यह बिल्कुल सेफ मेडिकेशंस है। ठीक है फ्रेंड्स।